मुंबई और आसपास के जिलों में भारी बारिश के कारण जनजीवन बुरी तरह से प्रभावित हुआ है। कई जगहों से जलभराव की तस्वीरें सामने आई है। स्थानीय अधिकारियों ने लोगों को सलाह दी है कि जब तक बहुत जरूरी ना हो घरों से बाहर निकलने से बचें। मौसम विभाग ने तटीय इलाकों में जाने से बचने की हिदायत दी है। मुंबई के अधिकारियों ने कहा है कि लोगों को सावधानी से गाड़ी चलाने की एडवाइजरी जारी की गई है। संबंधित विभागों के अधिकारियों के मुताबिक अधिकारी और कर्मचारी पूरी तरह से मुस्तैद और सतर्क है। आपात स्थिति में मुंबई वासियों को सहायता के लिए 100, 112, 103 नंबर डायल करने को कहा गया है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिए। आपके पास कोई स्टोरी हो तो इस वीडियो के कमेंट में हमें जरूर लिखें।